और इसका इलाज आज हो जाएगा। और यही वो चीज़ है जिससे कि टाइपिट मिलेगा। हेड खुलने के बाद ऐसा कुछ दिखाई देता है तो पूरा इंजन खुल गया। बताइए, एक टिप टिप पिट पिट की साउंड की वजह से। आप भी बहुत दिनों से वीडियो देख रहे थे, ये प्रॉब्लम है, लेकिन आज उस सब प्रॉब्लम का सॉल्व होगा इसी वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। मैनेजर से पास कर देंगे तो काम हो जाएगा। दोस्तों हम लोग फाइनल टेस्ट राइड पे जा रहे हैं। आप बने रहिए, वीडियो मज़ा आ जाएगा एकदम। ये मेजरमेंट है हम लोग का। अच्छा है, हम लोग का मेजरमेंट है। ये जो ये है, ये हम लोग का इसमें फेल में जाता। तो दोस्तों यहाँ पे लगा हुआ है OBD स्कैनर। एक लगेगा वहाँ पे, लगेगा वहाँ पे, लगेगा वहाँ। और गाड़ी भी वॉश हो गया है, मतलब एजेंसी काफ़ी अच्छा है। बिल आ चुका है। सो गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप सभी लोग बढ़िया ही होंगे। एक और नए दिन की शुरुआत करते हैं एक और नए वीडियो के साथ। और ये वीडियो जो होगा वो पार्ट 2 होने वाला है। किस पे? हंटर के ऊपर। आज वो दिन आ चुका है कि मैं हंटर को लेकर के जाऊंगा सर्विसिंग कराने के लिए। जो इसका बार बार थ्रॉटल, वो क्या बोलते हैं, एक्सीलेटर कम हो जा रहा है। और 2-3 चीज़ है, चलिए मैं पहले उसको दिखा देता हूँ। और जो थ्रॉटल बॉडी स्प्रे होता है ना, वो भी मैंने ले लिया है, वरना एजेंसी मेरे से बोलता है ये ख़रीदने के लिए। इसका 300-350 प्राइस है। कार्बोरेटर एंड थ्रॉटल बॉडी क्लीनिंग, तो ये उसको मारा जाएगा। और जो भी मुझे बहुत सारे लोग कमेंट करें यूट्यूब पे कि थ्रॉटल बॉडी क्लीनिंग कराओ, तो थ्रॉटल बॉडी भी क्लीनिंग कराएंगे, साथ साथ 2-3 काम है वो भी कराएंगे। तो कौन सा काम है, पहले मैं सबसे पहले आपको ये बता देता हूँ। सबसे पहले गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। ये जो क्लच है इसका देखिए प्ले यहाँ तक आ रहा है, उसके बाद से लग रहा है, मतलब इसका प्ले ज़्यादा हो गया है। तो एक ये काम हो गया, इसको टाइट कर लेंगे। दूसरा इसका हॉर्न है, इसका हॉर्न हो गया दूसरा। और तीसरा ये है, ये मुझे लग रहा है ये ज़्यादा प्ले हो गया, इसमें 1 से 2 में बोलता है रॉयल एनफील्ड। ये तीसरा। और चौथा ये है, इसके नीचे एक नट है। देखिए दोस्तों, ये नट ढीला हो गया ना, जिसकी वजह से आवाज़ कर रहा है। धचका पर जाता है तो बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है ये, क्योंकि इसमें नट है नीचे, वो दिखाई दे रहा है एलन की वाला, वो ढीला हो चुका है। दिखाते हैं आपको, मैं भी शायद दिखाई दे दें। और चौथा प्रॉब्लम क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ से कुछ झंझन झंझन की आवाज़ आती है, मुझे समझ में नहीं आता है कि क्या बजता है। ये एजेंसी वालों को दिखाएंगे, बताएंगे कि क्या बज रहा है क्या नहीं, वो ज़रूर बता देंगे। और मैंने इसमें आज तक कुछ भी नहीं लगाया। अगर इसमें कुछ भी लगा देता ना दोस्तों, तो एजेंसी वाले बोलते हैं कि आपने आफ्टर मार्केट काम करा है, जिसकी वजह से आपका इंजन आवाज़ कर रहा है, बैटरी बैठ गई, हॉर्न काम नहीं कर रहा है। ये सब बहाने कुछ नहीं चलने वाले। ये सब बहाने बनाते हैं एजेंसी वाले। क्यों? क्योंकि वो जानते हैं कि अगर आपने इसमें कुछ भी लगा दिया आफ्टर मार्केट, तो उन लोगों के पास बहाना हो जाता है। और इंश्योरेंस के बारे में पता करेंगे, क्योंकि इसका इंश्योरेंस भी शायद में भी एक्सपायर हो गया है। तो इसका इंश्योरेंस जितना का होगा उसका भी देखते हैं क्या हो रहा है। 1 साल हो गया, तो थर्ड पार्टी वाला इंश्योरेंस तो है, लेकिन फर्स्ट पार्टी वाला कॉम्प्रिहेंसिव इंश्योरेंस जिसको बोलते हैं, वो वाला एक्सपायर हो गया है। और यहाँ रही अपनी गाड़ी पूरी डस्ट हो चुकी है। कल इसको लेके गए थे, एकदम ऑफ रोडिंग किया, पूरा धूल मिट्टी में चला है। देख रहे हैं दोस्तों कि कैसा हो गया है, पूरा धूल है, धूल भर गया है। तब आएँगे छपरा से को दिखवा के, तो फिर आपको इसको भी क्लीन कर देंगे। इसको पानी वानी मार दिए सुबह पर, ताकि ये क्लीन हो जाएगा ना तो अच्छा लगेगा। और इसका इलाज आज हो जाएगा। जो भी 2-3 वीडियो बना था पहले, वो सारे वीडियो का इलाज देखते हैं आज होता कैसे। और थ्रॉटल बॉडी क्लीनिंग करने का एक तरीका होता है कि इसको खोल दे, एयर फिल्टर निकाल दो, उसी में मार दो। लेकिन मेरा कहना ये है कि थ्रॉटल बॉडी यहाँ पे, तो इसको खोल के एयर फिल्टर वाला पूरा कैबिनेट खोल के, उसके बाद उसको देख के साफ़ करेगा ना, तब ना कहेगा माहिर खिलाड़ी कि हाँ भाई चलो वैसे साफ़ किया है। वरना ऊपर से तो मैं भी खोल के इसमें एयर फिल्टर निकाल के उसमें मार दूंगा, तो मैं भी क्लीन कर सकता हूँ दोस्तों। पर मैं इतना दूर 15 किलोमीटर दूर अपने घर से सर्विस सेंटर पे क्यों जा रहा हूँ? क्योंकि वहाँ पे काम बढ़िया हो। और एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, छूट गया था। इसका जो इंजन नॉइस है दोस्तों, मतलब कि काम कराने के बाद हेड में जो टाइपिट वाला काम हुआ था, उसके बाद इसका देखिए, इसका जो पिट पिट का साउंड है ना दोस्तों, ये और ज़्यादा बढ़ गया है। तो इसका भी शिकायत करेंगे, तो इसका भी देखते हैं क्या होता है। जो पिट पिट आवाज़ कर रहा है, इसका भी अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो बहुत अच्छी की बात है। वरना फिर इसको खोलेगा लोग, फिर इसका पैसा मांगेगा लोग। आई नो दैट कि एजेंसी वाले से तो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया, कंप्लेन कर दिया है। देखते हैं आज क्या होता है दोस्तों, वीडियो बने रहिए। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और क्या क्या होता है मेरे साथ, कैसा बिहेवियर होता है, कैसा काम होता है, ये भी देखा जाएगा आज। और सर्विसिंग तो जस्ट कुछ ही किलोमीटर पहले हुआ था, 200-400 किलोमीटर पहले थर्ड सर्विस। तो अब आज का क्या होगा क्या नहीं होगा वो भी देखा जाएगा। क्या, चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरे भाई साहब आ चुके हैं, और यहाँ से हम 2 आदमी चलेंगे लोग। और इसका क्लीनिंग स्प्रे भी ले लिए हैं। तो चलिए हेलमेट वेलमेट मिल के आपसे रास्ते मिलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं, रास्ते में हैं, ब्रेक लिए हैं। ये बैनर देख के बताइए कहाँ का है। ऊपर लिखा हुआ है माझी और आरा और बलिया। आरा है 46 किलोमीटर, माझी है 29 किलोमीटर। और यहाँ पे आ चुकी है अपनी R15, उसका भी मिसिंग कर रहा है, मतलब स्लेटर छोड़ रहा है तो गाड़ी बंद हो जा रहा है। इसका भी वही हाल है, स्लेटर छोड़ तो गाड़ी बंद हो जा रहा है। इसका तो सारा समस्या बता दिया आपको।
दोनों का सर्विस सेंटर आस ही पास में है, तो इसको भी हम लोग क्लीनिंग करा देंगे। तो इसको R15 को भी लेके जा रहे हैं, ताकि समाज में चलाते हैं तो थोड़ा मोड़ा बेइज्जती हो जाता है। अभी यहाँ पे कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं लोग। और ये देखिए इसका हेलमेट कितना खूबसूरत है। ये वाला हेलमेट ना मेरे गाड़ी पे सूट करता है, मेरे रॉयल इनफील्ड का सूट नहीं करता है। 2 hours later. तो दोस्तों हम लोग आ चुके एजेंसी के पास। ये रहा, मतलब एजेंसी नहीं, एजेंसी आगे में है, सर्विस सेंटर में। वहाँ पर अपनी गाड़ी लगा दी है। इधर में गया दोस्त अपनी R15 की सर्विसिंग कराने के लिए। इसके बगल में यहाँ पे वो रहा बाइक, अपनी बाइक इधर लगी हुई है। मस्त एकदम मज़ा आ जाएगा, सर्विसिंग हो जाएगा। तो 1 बज रहा है और मैं 1 बजे एकदम आ चुका हूँ एजेंसी पर। यहाँ पे देख रहे हैं वेटिंग हॉल है, काफ़ी अच्छा है, नीट एंड क्लीन है। और AC भी चल रहा है, वैसे इसी बात के लग रहे हैं क्या। और वहाँ पे एक मैकेनिक है जो कि 5 मिनट बोले मैं खाली हो जा रहा हूँ फ्री, तो मैं आपके साथ चलता हूँ टेस्ट राइड पर, क्योंकि वो जाएंगे ना तभी उनको सारी परेशानी मैं बता पाऊँगा, फिर जाके इसका सोल्यूशन होगा। तो दोस्तों फाइनली टेस्ट ड्राइव हो चुकी है, अब गाड़ी जाएगा सर्विसिंग में। और यहाँ पर अपनी गाड़ी आ चुकी है। और पिछली सर्विस हुआ था वो हुआ था 14/2 हाँ फरवरी में 14 तारीख को। फिलहाल इसका टाइपिट सारा जा रहा है, जबकि इसका हेड का काम हुआ है। तो देखते हैं कितना देर लग रहा है। टाइम हो गया अब जा करके 1:15। कोई सुनवाई नहीं हुआ अभी तक। तो दोस्तों वो तो क्लीनिंग हो चुका है। अब यहाँ पे एयर फिल्टर का बाहर एयर फिल्टर क्लीन हो जाएगा। यहाँ पे बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है, इसीलिए मैं कुछ ज़्यादा दिखा नहीं पा रहा आपको। फाइनल में बताएंगे कि मतलब क्या पैसा देना पड़ा है और कैसा कैसा काम हुआ है। और यहाँ पे एयर में देखते हैं कितना गर्दा निकल रहा है। और गर्दा जो है ठीक है दोस्तों, यही वो गेज है जिससे कि पूरा टाइपिट टाइट होता है। हर साइड का इसमें रहता है। इतना ज़्यादा आवाज़ आ रहा है, क्या पता इसको वॉइस ओवर कर देंगे। और अब हम लोग का टैंक खुल रहा है। और जो बिफोर लेकर के आया था ना वीडियो, आवाज़ कैसा कर रहा है, इसका बनने के बाद भी आपको दिखा देंगे कि आवाज़ कैसा है। मैं भी अच्छा ही हो जाएगा, उम्मीद तो है, मेहनत जारी है, सक्सेस भी आपको मिल जाएगा। यही वो चीज़ है जिससे कि टाइपिट मिलेगा तो बहुत ही अच्छा आवाज़ करेगा। इंजन का आवाज़ नहीं आएगा 50-60 की स्पीड में। देखिए ऐसा कुछ दिखाई देता है। ये दोनों हेड खुलेगा, खुलने दिया जाए फिर आपको दिखाते हैं। तो गाइस ये देखिए हेड खुल गया। हेड खुलने के बाद ऐसा कुछ दिखाई देता है, वो भी थोड़ा हुआ है इसमें। इसमें भी इंजन नंबर है, स्केनर के साथ पार्ट नंबर है। तो भाई को काम करने देते हैं। यहाँ पे भाई जी काम कर रहे हैं। हेड खुल गया है और यहाँ पे इसका टाइपिट एडजस्ट होगा। कैसे होगा ये भी आप देखते रहिए वीडियो में, सब कुछ दिखाई जाएगा। और कितना पैसा लग रहा है मैं कोशिश करूँगा तो वो भी आपको दिखा दूँ दोस्तों। तो इसका टाइपिट मिल रहा है और अब ये बीमारी मेरी ठीक हो जाएगी गाड़ी के, आई होप, मुझे ये उम्मीद है। और यहाँ मैकेनिक जी टाइपिट का वही जो गेज होता है ना, वही गेज से मिलाया जाता है। इनको एडजस्ट करने दिया जाए। प्रोसेस जो होता है फिर आपको बस स्टार्ट करेंगे ना तो इंजन का नॉइज़ सुना देंगे कि कैसा आपको सुनने में आ रहा है। बने रहिए वीडियो में, आपको पूरी जानकारी दिया जाएगा। और कितना पैसा लगा है मैं ये भी आपको बताऊँगा इस वीडियो के लास्ट में दोस्तों। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं, यहाँ पर पूरा इंजन खुल चुका है। और ये रहा भाल जो कि अंकल बना रहे हैं सेट के। इसमें क्या दिक्कत है सर? इसमें नॉइज़ का प्रॉब्लम है। नॉइज़ जी नॉइज़ का प्रॉब्लम है। नॉइज़ का प्रॉब्लम है, टिप जो साउंड कर रहा है इससे मतलब एवरीथिंग इज ओके ना। उसको हेड चेंज करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? हेड चेंज नहीं ना करना पड़ेगा? ठीक है, हेड ठीक है ना सब? नहीं जो खराब होगा तो हेड चेंज होगा। अच्छा वो अभी चेक हो रहा है दोस्तों। अभी जैसा कि आप देख रहे हैं सब कुछ चेक हो रहा है लगा करके। फिर उसके बाद भी नहीं ठीक होगा तो सर जो है वो कंप्लेन लेंगे। उसके बाद जो भी जितना दिन पार्ट्स आने में लगेगा पहले इसको देख लिया जाए फाइनल स्टेज में होता क्या है। ये होता है हम लोग का ये क्या है इजाक, तो ये हम लोग इसमें डालेंगे। ये जाएगा इसमें ये जी ये पकड़ो ये नहीं जाएगा। इनलेट हम दे देते हैं। तो दोस्तों पूरा इंजन खुल गया। बताइए एक टिप टिप पिट पिट की साउंड की वजह से ऐसा है तो होता है। रॉयल इनफील्ड का काम है, कोई भी समस्या हो ये समस्या को दूर करेंगे जड़ से। भले टाइम लगेगा लेकिन समस्या का समाधान आज हो के रहेगा। आप भी बहुत दिनों से वीडियो देख रहे थे, ये प्रॉब्लम है, लेकिन आज उस सब प्रॉब्लम का सॉल्व होगा इसी वीडियो में। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। आपके साथ भी अगर ऐसा कभी हुआ होगा तो ये समस्या का समाधान अपनी जाके एजेंसी पे बोलिए, ज़रूर से ज़रूर ये ठीक हो जाएगा दोस्तों। ये क्या है? ये कौन सा है? क्या लिखा है इसमें? हाँ इनलेट। ये क्या है? इनलेट। हाँ इनलेट है। हाँ इनलेट ये है। ये मेजरमेंट है हम लोग का। अच्छा है हम लोग का मेजरमेंट है। ये जो ये है ये हम लोग का इसमें बेल में जाता है ये। हाँ यानी इसको ये इसमें जाना नहीं चाहिए, ठीक है? अच्छा टाइट होना चाहिए। ये जाना ही नहीं चाहिए, इसके अंदर जाना ही नहीं चाहिए। अच्छा। अब ये क्या है कि इसके अंदर दिखाइए। हाँ ये इसके अंदर देखिए ये इसके अंदर गया तो यानी ये ठीक नहीं है। ये देखिए ये है ये इसके अंदर चलता है। ये लूज है इसके अंदर। अच्छा वो लूज तो ये टिक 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 ये अच्छा आपका ये तो दोस्तों प्रॉब्लम यहाँ पे थी।
और बढ़िया हम से लोग दिखा के प्रॉब्लम ऊपर से सॉल्व कर रहे थे। अब जाके सर मिले हैं, बहुत ही डीप नॉलेज है इनके पास। तो दोस्तों जैसा आप समझा दिए, अब इसका प्रोसेस आपको थोड़ी देर में बताते हैं। वीडियो में बने रहिए दोस्तों, काफ़ी एक्साइटिंग बनने वाला है ये आज का वीडियो। मैनेजर से पास कर देंगे तो काम हो जाएगा। ठीक है, अब ये मैंने डाला ऐसा है कुछ एजेंसी यहाँ पे गाड़ी सर्विस हो रही है। बहुत सारी बाइक आई हुई है, देख रहे हैं। अगर आप पूरा भीड़ लगा हुआ है एकदम। और एक बार RSA के लिए बुलाए थे तो वो वाला बाइक आया था RSA में। और यहाँ पे चेकिंग चल रहा है सर। प्रोसेस है, प्रोसेस से गुजरना ही पड़ेगा दोस्तों। टाइम तो लगता है और टाइम हो चुका है आपको 4 बज गया। मुझे लगा था 2 घंटे में काम हो जाएगा, लेकिन 2 घंटे में काम हो नहीं रहा। 1 से 2 3 4 हो जाएगा, आधा घंटा का और काम है। उसके बाद बस ये टाइप हो जाएगा। और अगर फिर वो आया रिज़ल्ट कि ख़राब है, चेंज करना है, तो उसके बाद मेरे साथ बोलेंगे कुछ दिन के बाद आइए आप नया लगा लीजिए। तो दोस्तों प्रोसेस को होने देते हैं, आपको बताते हैं लास्ट में कि क्या हो रहा है। एक्साइटेड वीडियो एकदम मस्त, मज़ा आएगा। बने रहिए वीडियो, मज़ा आ जाएगा एकदम। दोस्तों हम लोग फाइनल टेस्ट राइड पे जा रहे हैं। अब यहाँ से डिलीवरी हो जाएगा गाड़ी। सारा गाड़ी का काम हो चुका है। जैसा कि आपने प्रीवियस कुछ देर पहले देखा था कि टोटल बॉडी खुला हुआ है। अभी भैया जी के साथ जा रहे हैं। इसका जो भी आगे का नॉइज़ वगैरह था सब चेक करने के लिए, कैसा फीडबैक आता है। और यहाँ पे रॉयल एनफील्ड की शोरूम आप आइए, यहाँ पे कोई भी गाड़ी खरीदिए एकदम बिंदास। मैं इनका कॉन्टैक्ट नंबर और डिटेल्स सब डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, क्या है प्राइस सब बाइक का। और अभी गाड़ी का टेस्ट ड्राइव हो रहा है तो अच्छे से देखा जाए, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो दोस्तों गाड़ी का काम हुआ है ना, मोबाइल जो कहीं कहीं लीक हुआ है, जो काम हुआ है तो मोबाइल गिर गया है, तो क्लियर रहेगा ना तो पता चलेगा कि फिर नया मोबाइल कहाँ से लीक कर रहा है। वरना उस पर डस्ट बैठ जाएगा, फिर उसको साफ़ नहीं करेंगे ना तो फिर दिक्कत होगा। इसलिए इतना ज़्यादा हेड वगैरह सब कुछ खुला हुआ था, तो मैंने सोचा उसका मोबाइल को मैं खुलवा के तो जो खुला हुआ है तो उसको वॉश करवा देते अच्छा से। और यहाँ एजेंसी काम चल रहा है, बहुत सारी गाड़ियाँ लगी हुई है। वहाँ पे हिमालयन लगी हुई है और यहाँ पे यार्ड है सब बना हुआ है। यहाँ पे एक लगेगा, वहाँ पे एक लगेगा, वहाँ पे एक लगेगा, वहाँ पे एक लगेगा। बिल में कितना खर्चा आता है ये भी देखना ज़रूरी है ना दोस्तों। तो वीडियो में बने रहे हैं, बिल का दिखाते हैं। बहुत ज़्यादा हल्ला हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे लगा हुआ है OBD स्कैनर। इससे स्कैन होगा, उनके मोबाइल में RPM सब चेक होगा। और किलोमीटर चला है 7267 किलोमीटर, जैसे कि आप देख रहे हैं। और जो हेड का काम आप बोले हैं ना, तो ये हेड जो है ना ये चेंज होगा। इसके अंदर जो वीडियो देखा है बल्ब, ये चेंज होगा। एजेंसी मुझे कितने दिन पे बुला रही है यही देखना है। 5-7 दिन पे बुला ले, ये चेंज कर दे तो एक वीडियो उस टाइम में बन जाएगा। उसके बाद मेरा पूरा जो टाइपिट वाला आवाज़ है वो सारा ख़त्म हो जाएगा दोस्तों। ऐसा है कुछ, गाड़ी सब कुछ हो गया है, बस फाइनल यहाँ पे स्कैन हो जाएगा, ओके हो जाएगा। फिर गाड़ी यहाँ से नहीं बाहर निकल जाएगी। तो चलिए आपसे बाहर ही मिलते हैं थोड़ी देर में दोस्तों। यहाँ पे दोनों मित्र हैं, इनको सुबह से शाम करा दिए। बताइए 1 बजे का आया हुआ है, शाम के 5 बजने वाले हैं, 5:15। अब यहाँ से चला जाए दन घर एकदम। और गाड़ी भी वॉश हो गया है, मतलब एजेंसी काफ़ी अच्छा है, जिसकी वजह से गाड़ी वाड़ी भी वॉश कर दिया। लोग भी पैसा नहीं मांगा हमसे। बिल आ चुका है 0 रुपया दोस्तों। रॉयल एनफील्ड का यही बात है, यही खास है। आइएगा रॉयल एनफील्ड में तो थोड़ा सा तो टाइम लगेगा, लेकिन आपका जो समस्या है, जो भी आपकी प्रॉब्लम है वो अच्छे से सॉल्व कर दी जाएगी। फिलहाल मैं हूँ छपरा में, छपरा के रॉयल एनफील्ड सर्विस पे हूँ। और यहाँ पे एक इसका जो हेड है वो ऑर्डर पे लगा है। आप देखते हैं कितने दिन के बाद आ रहा है। जो बोले हैं मैनेजर साहब कि वो आ जाएगा 5-7 दिन में, तो आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। तो अगला वीडियो बनाएंगे तो इस हेड पे बनाएंगे कि हेड चेंज हुआ है तो कितना रुपया लगा है और चेंज होने का प्रोसेस क्या है पूरा दिखाया जाएगा। फिलहाल चला जाए घर और गाड़ी का मज़ा लिया जाए। अब कल इसका अच्छे से एक राइडिंग एक्सपीरियंस दे देंगे, क्योंकि फिलहाल ये वीडियो जितना है ना बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया दोस्तों। तो मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक आज के लिए इतना ही। टाटा बाय बाय।